उल्टी खींच रहा है उल्टी वो मार लो कर दो स्वराज फंस गो अब यहाँ यू स्वराज निकालने आयो और यू भी फंस गो हमारो ये फंस पड़ो डलाई और बैठो वो तीन ये भी नहीं निकले यू भी फुल फंस गो लगा रो जान या अपना चलो जा पैदल ही बैठ हाँ कैसे फंसो ही ट्रैक्टर कैसे फंसो कल्टी लगा रखी भाई कींच फुल कींच हुई पड़ी है और एक हिस्सा बैठ को पूरा कल्टी फुल ही लगा रखी तेने कल्टी तो और ये आए काला लोग जा रहा भैया आगे तक लगाए को जोर कैसे काला है आप असलम को ट्रैक्टर आए निकालना फंस को असलम कोई खड़ा हटा रहे भाई पावर ऑफ स्वराज स्वराज फंस गो अब यहाँ यू स्वराज निकालने आयो और यू भी फंस गो हमारो ये फंस पड़ो डलाई और बैठो वो तीन उड़ावली साहब बड़े भाई ये भी नहीं निकले यू भी फुल फंस गो ये भाई हमारा फंसो खड़ो ही कोई सीरियस ना फंस गो शुरू मशीन जी रही है भाई असलम के कारण लो झट्टी फंस गो भाई ट्रैक्टर आ गो 6510 न्यू हॉलैंड और एक आगे बांध रहे हैं बम्फर भाई वहाँ तेल 10 निकालेंगे भाई दे दी पूरी रेस दे दी ले भाई और उल्टी खींच लो तेल टूट गई वो टूट को लगाया वो तो गुल्ली टूट गई गुल्ली तो भाई नट लगा रहे हैं हमें अब वो सही लगा दें दोनों में लगा जल्दी लगाओ जल्दी भाई उल्टी खींच रहा उल्टी वो मार लो कर दो बस भाई निकल के हो गए फारिग अभी कल ट्रैक्टर बांध रहे बेल ट्रैक्टर से और कर रहे कल्टी और भीड़ देखो भाई बाबा कराओ चेक करो भाई पूरी रेस दे दी ट्रैक्टर में और खींच लो न्यू हॉलैंड चले भाई ऊपर आयो और ट्रैक्टर देख भाई और अगले दोनों देख भाई तेल तंग हो गई फुल अब लगाऊंग तंजूर और ऊपर जान दियो भाई जान दियो अब भगाई डोलो यहाँ में तंग कर दो